गुड मॉर्निंग क्लास। मॉर्निंग सर। सो टुडेज टॉपिक विल बी पीरियडिक फंक्शंस। Okay, let us start with the definition first. A function fx is said to be periodic function if there exist a positive real number such that fx plus t equals fx for all x belongs to R, then fx is periodic with period t where t is least positive value. तो इसका मतलब क्या हुआ, आपके पास फंक्शन एफ एक्स होगा, जैसे साइन एक्स हो सकता है, मॉड एक्स हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। उसमें आपने x को x प्लस टी से रिप्लेस किया। यू कैन सी दैट इन प्लेस ऑफ एफ एक्स वी आर राइटिंग एफ एक्स प्लस टी। दैट मीन्स इफ सम हाउ वी कैन शो दैट एफ एक्स प्लस टी इक्वल्स एफ एक्स, ओके, वेयर टी इज सम पॉजिटिव रियल नंबर, देन दैट फंक्शन इज कॉल्ड पीरियडिक एंड इट्स पीरियड इज टी। ऑल्सो इट इज टू बी नोटेड दैट टी मस्ट बी द लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू। So, if you can replace x by x plus t, where t is least positive value, and the value of the function comes out to be same, then in such cases, function is called periodic, and t is called its period. Okay, this is the mathematical definition. Now, graphically. As we discussed and the previous class was completely based on graphical transformations. So graph have important role to play in this chapter, otherwise also in upcoming chapters as well. So work hard on graphs, okay, should be able to draw the graphs smoothly and without wasting time. So wherever we have discussed graphs, whether trigonometry or logarithm, exponential function, or wherever I have taught you graphs, you should be able to draw them with ease. Okay, then graphical transformations also. So graphically, if the graph of function repeats itself at fixed interval, the function is said to be periodic.
and its period. Is the width of that interval. Now what I am going to do, तो क्या कह रहा है कि ग्राफ ऑफ फंक्शन रिपीट्स इटसेल्फ ओके आफ्टर फिक्स्ड इंटरवल. तो पीरियड इज द विड्थ ऑफ दैट इंटरवल. ये सो इफ यू आर एबल टू ड्रॉ द ग्राफ ऑफ द फंक्शन देन यू कैन ईजिली टेल द पीरियड ऑफ द फंक्शन बाई लुकिंग एट द विड्थ ऑफ द इंटरवल आफ्टर विच द ग्राफ इज रिपीटिंग इटसेल्फ. और if you are not able to draw the graph because of some reason then you can go for mathematical definition where you can establish a relation that fx plus t equals fx where t is the least positive value. Now let us take example to understand both these methods. So suppose I want you to find the period of fx equals fractional part of x. Okay, this denotes fractional part. Let us try to find the period of this function. First of all, let me explain with the help of graph. First method, graphical method. Now I have taught you how to draw the graph of fractional part of x. Side 0, this is height 1, and you know that you have to draw some lines like this. Right? You can extend it on the other side also, but that is not required because this part only. Drawing some part will be sufficient to tell the period of the function. If you have understood the graphical definition or how we see the period of the function graphically, can anyone tell me what will be the period of fractional part of x just by looking at the graph? Yes. One. Correct. One is the answer. Because see, when I say graph repeats itself, right? Graph repeats itself. So that means you will be looking for the same kind of shape and maybe height or something, right? So if you consider the leftmost part, okay? Leftmost part that is between 0 to 1, you can see the same type of part again in 1 to 2. That line segment which is open at 1, right? Then same kind of line segment between 2 to 3, same kind of line segment between 3 to 4. So this width, actually this, is the period of the function. Now some of you can say, sir, 2 may also be the period, what is the problem? I agree 2 is also the period, but let us go back to the definition where it is clearly mentioned least. Okay, least. So I will write one point here. It is not with respect to this function only, this is the general concept. So though the period is 1, so to differentiate it with other widths, we name it fundamental period. And I want to tell you something important. Unless otherwise stated, you have to write fundamental period only, keeping in mind that period is the least positive value. However, period of fractional part of x are also
2, 3, 4, 5, etc. Because you cannot say that the function is not repeating itself after the width of interval 2 or after the width of interval 3. Definitely graph is repeating after these lengths also. However, among them least is 1. That is why only this period is asked in the question. Sometimes they use the word fundamental period as well. I hope this is clear. Now, if we have to find this same period using mathematical definition, then what we have to do? Because I do not understand what you are saying about the fundamental period. So what is that? Fundamental is the least positive value after which interval this graph repeats itself. So if you see the graph, it repeats itself after the length 1. Yes, that is from 0 to 1. However, you cannot say that it is not repeating after length 2. See the graph from between 0 to 1 and 2 to 3. There also the graph is same in the sense, see this kind of height, I am darkening it again, and this kind of shape, isn't it same? It is, sir. But what is the width of the interval now? 2. Okay. 2. Similarly, if I mark the next one, now what is the width? Width will be 3 if I measure from 0 or the origin. Okay. So graph is repeating after these lengths also. However, what is the least length after which it is repeating? That is 1. So that is called the fundamental period. Okay. And other values also, 2, 3, 4, 5, etc., they are also called the periods. Now see what happens. Generally, you are asked this question in terms of single choice correct question, right? So they will ask you the question, the period of the function is, they will give you 4 options. Until J min, it is single choice correct. So only one answer will be correct. So whenever you are looking for the period, you will be looking for the least positive value after which function repeats itself. Is this thing clear? Yes, sir. Okay. Now let us take the mathematical approach, because generally we are able to make the graphs, but sometimes it may not be possible. So trying to solve the question using mathematical definition is important. So let us go for second method. For fx to be periodic, fx plus t is equal to fx. Correct? Ye definition. This implies fractional part of x plus t is equal to fractional part of x. ये कहाँ से आ गया? क्योंकि सवाल में क्या दे रखा है, क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एफ एक्स आपको फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स दे रखा है, तो उसी में आप एक बार तो एज एफ एक्स को कॉपी कर लोगे, एक बार एक्स प्लस टी रख दोगे. अब जो मैं आगे बात बताने जा रहा हूँ उसको ध्यान से सुनो. पुट एक्स इक्वल टू ज़ीरो. देखिए, वेन एवर एक्स इक्वल ज़ीरो, जस्ट whenever x equals 0 is in the domain of function, we substituted in place of x, ये बात ध्यान रखनी. और देखो, बहुत ही कम ऐसे फंक्शन होंगे, अगर सोचोगे तो बहुत ही कम ऐसे फंक्शन मिलेंगे जो पीरियडिक हों और उसमें ज़ीरो डोमेन में नहीं हो. जब एग्ज़ाम्पल आएगा तब देखेंगे, फ़िलहाल तो नहीं मिलेगा आपको. अगर फंक्शन पीरियडिक है तो ये मान के चलो कि 99% एक्स इक्वल टू ज़ीरो उसके डोमेन में होगा. 1% का केस आएगा तब देखेंगे, अभी तक मैंने तो देखा नहीं है कभी. एनीवेज, सो व्हेन वी पुट एक्स इक्वल टू ज़ीरो व्हाट हैपन्स, यहाँ पर तो ये बन जाएगा और इधर आ जाएगा फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ ज़ीरो. ठीक है,
अब इसका मतलब क्या हुआ कि फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ टी इज इक्वल टू ज़ीरो का फ्रैक्शनल पार्ट। सभी जानते हैं सिंस ज़ीरो इज इंटीजर तो उसका फ्रैक्शनल पार्ट हो जाएगा ज़ीरो, करेक्ट? ये भी लिख दिया मैंने। अब मुझे यहाँ से टी के बारे में कौन बता सकता है? हु विल टेल मी अबाउट द वैल्यू ऑफ टी फ्रॉम हियर? फंक्शन पढ़ा हुआ है, आना चाहिए आंसर। So, being said, t is also an integer. करेक्ट। सो टी विल बी इंटीजर, क्योंकि अगर किसी नंबर का फ्रैक्शनल पार्ट ज़ीरो है तो वो इंटीजर होगा। नाउ इंटीजर्स आर, नाउ टी कैन बी, अब देखिए टी कैन बी, ये मैं लिखता हूँ टी कैन बी। बताओ जब इंटीजर लिखा हुआ था, जब इंटीजर लिखा हुआ था तो टी को मुझे 0, -1, -2 ये सब भी तो लेना चाहिए था, मैंने क्यों नहीं लिखा? हु विल टेल मी वाई आई हैव नॉट रिटन 0 एंड ऑल दी नेगेटिव इंटीजर्स, वॉट इज द रीजन? So, नाइजल कैन यू टेल मी? we वी आर टेकिंग फ्रैक्शन, लेकिन मैंने तो 1, 2, 3, 4 लिखे हुए हैं ना, तो फ्रैक्शन की तो बात आ ही नहीं सकती। मेरा क्वेश्चन ये है कि मैंने सर जीरो अकॉर्डिंग और टू द डेफिनेशन, यस अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन टी शुड बी पॉजिटिव रियल नंबर। करेक्ट, बिल्कुल सही आंसर है। सिंस टी इज पॉजिटिव, आप डेफिनेशन पे जाइए, डेफिनेशन में लिख रहा है कि एफ एक्स प्लस टी इज इक्वल टू एफ एक्स वे फॉर ऑल एक्स बिलोंग्स टू आर वेयर टी इज लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू। तो 0, -1 ये सब लेने का मतलब क्या है? पीरियड हमेशा पॉजिटिव आएगा, ठीक है? अभी मैंने लिखा है कैन बी, आई एम नॉट श्योर, मुझे चेक करना पड़ेगा कि टी कैन बी 1, 2, 3 लिख रहा है तो होगा कौन सा एग्जैक्टली इसमें से, या कौन से होंगे वो मुझे देखना पड़ेगा, बिकॉज वेन एवर आई फाइंड पीरियड आई हैव टू फाइंड द लीस्ट वैल्यू। सो आई विल स्टार्ट विद 1, चेक टी इज इक्वल टू 1। अब क्वेश्चन ये आएगा कहाँ पे चेक करना है, डेफिनेशन में चेक करना है, मतलब डेफिनेशन क्या, वापस आ जाओ इस पे, ये होना चाहिए, ठीक है? देयरफॉर एफ एक्स प्लस 1 का मतलब, मैं ऐसे एरो बना देता हूँ कि यहाँ पर चेक कर रहा हूँ, एफ एक्स प्लस 1 का मतलब कहाँ पे रखोगे, एक्स की जगह रखोगे, किस में रखोगे, फंक्शन में रखोगे। अब कौन मुझे बताएगा कि मैं इस टर्म को क्या लिख सकता हूँ? वॉट आई कैन राइट इन प्लेस ऑफ दिस फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स प्लस 1 की जगह? यस, आई कैन राइट फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, क्यों? प्रॉपर्टी पढ़ाई हुई है। क्या प्रॉपर्टी पढ़ाई थी? एक्स प्लस माइनस इंटीजर, याद आ रहा होगा, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स ही बन जाता है, इसीलिए इसका मतलब ये क्या आ गया, ये तो लौट के एफ एक्स आ गया। देयर फोर एक्स इक्वल टू 1 इज पीरियड ऑफ एफ एक्स। और इसमें हम ब्रैकेट में लिख देते हैं फंडामेंटल भी, क्यों? क्योंकि अभी तुम 2, 3 वगैरह चेक करोगे ना, ये भी आएंगे, जो कि मैं तुम्हें ग्राफ से भी समझा रहा था। और मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, सिंगल चॉइस में फंडामेंटली पूछा जाता है, यानी जो सबसे लीस्ट आ जाए वही, ठीक है? लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि आप ये नहीं कह सकते कि बाकी विड्थ पे ग्राफ रिपीट नहीं हो रहा है। जैसे अगर मैं टी इक्वल्स टू चेक करता हूँ तब भी तो आएगा ग्राफ। देखो मैं टी की जगह यहाँ पर क्या रख दूंगा, एक्स प्लस 2 रख दूंगा, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स प्लस 2 बन जाएगा, फिर से इसी प्रॉपर्टी से वो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, मतलब वापस से एफ एक्स आ जाएगा। इसका मतलब ये मैंने एक्स लिख दिया है, वो एक्स नहीं है एक्चुअल में, वो टी है इस जगह, ठीक है? तो इसका मतलब देयर फोर टी इक्वल टू 2 इज पीरियड ऑफ एफ एक्स, बट ऑब्वियसली नॉट फंडामेंटल एंड सो ऑन एंड सो ऑन। मतलब
ये जितने भी लिख रहे हैं 1, 2, 3, 4 एक्सेट्रा ऑल आर पीरियड ऑफ एफ एक्स बट द फंडामेंटल विच इज जनरली आस्क्ड इन द क्वेश्चन इज 1. बाद में मैं आपको इसको एज अ प्रॉपर्टी भी एज अ रिजल्ट स्टैंडर्ड रिजल्ट भी याद कराऊंगा. इस क्वेश्चन में कोई डाउट है तो पूछ लीजिए. Any doubt in this question? Okay, then let's take the next question. देखो मैं यहाँ पर एक question लिख रहा हूँ. आप लोग अपनी copy में इसको दोनों method से try करो. इसको graph से भी draw करके देखो और इसको मैथमेटिकली भी करके देखो और देखो तुम्हारा आंसर सेम आता है कि नहीं. डू इट. फाइंड द पीरियड ऑफ दिस फंक्शन. इट्स पाई. हाउ मच? Pi. 6 pi or pi? What you are saying? Pi or 6 pi? I'm not able to hear you clearly. Pi? No, check again. Check again. Yes, anyone? Sir, 2 pi? Yes, 2 pi is correct. Good. देखो ग्राफ से तो फटाफट हो जाएगा सवाल. बस ये देखना आना चाहिए कि रिपीट कैसा है. देखो उसने बोला है कि शेप रिपीट करे. शेप तो देखना आना चाहिए. देखो ये ग्राफ बनाते हैं. थोड़ा सा ग्राफ भी बना लोगे तो आइडिया लग जाएगा. जैसे कि ये बनाया मैंने. ये देखो ये बना दिया. ठीक है. अब ग्राफ देखकर कोई भी बता सकता है कि जो फंडामेंटल पीरियड है वो 2 पाई है. अब कोई बोलेगा क्या और भी हैं? बिल्कुल हैं. फंडामेंटल पीरियड इज 2 पाई. 2 पाई क्यों है? पहली बात, किसी ने बोला था पाई. देखिए आप ग्राफ देखिए ना, ग्राफ का शेप देखिए, वो किस तरीके से स्टार्ट हो रहा है, किस तरह का उसका शेप है, उसकी हाइट कैसी है, तो ऑब्वियसली आपको पाई तो नहीं लगेगा. जैसा रिपीट हुआ, अगर मैं एक ब्रांच के हिसाब से भी चलूं, अगर आप एक पर्टिकुलर पॉइंट के हिसाब से ऑब्जर्व नहीं कर पाते. देखिए इस तरह का कोई ऐसा कुछ पोर्शन आपको दोबारा यहाँ दिख रहा है, पाई पे तो नहीं दिख रहा आपको, राइट? पाई पे तो नीचे जाता हुआ है इस तरह का, बिल्कुल सेम. फिर कहाँ पे दिख रहा है? देखो यहाँ पे दिख रहा है. फिर कहाँ दिख रहा है? इधर दिख रहा है, करेक्ट. सो दिस 2 पाई, 4 पाई, 6 पाई, ये सारे इसके क्या हैं? ऑल दीज आर पीरियड्स ऑफ दिस फंक्शन. ऑल्सो 2 पाई, 4 पाई, 6 पाई एंड दिस गोज ऑन. ये ठीक है.
और जैसा मैंने आपसे कहा, आपसे फंडामेंटल पूछा जाएगा, सो 2π विल बी द आंसर। अब तुम कहोगे कि अगर जब 2π ही पूछा जाना है, 1 ही पूछा जाना है, तो बार बार दूसरे के बारे में क्यों बताया जा रहा है हमको? तो मेरी बात सुनो, अगर मैं एक ऐसा क्वेश्चन बनाऊँ, दैट विल डिपेंड ऑन द क्वेश्चन एक्चुअली। सपोज मैं एक क्वेश्चन बनाता हूँ, लेट से यहाँ पर मैंने क्वेश्चन बनाया पीरियड ऑफ एफ एक्स इक्वल साइन एक्स इज, जैसे मान लीजिए ऑप्शन बना दीजिए ए पाई, बी 4π, सी 5π, डी 7π और 3π, ये है। अब अगर मैंने आपसे पीरियड ऑफ एफ एक्स बराबर इसमें चार ऑप्शन देके पूछा, सिंगल चॉइसेस करेक्ट, ठीक है, तो अब तुम तो बोल लोगे कि ऑप्शन गलत दे रखे हैं, क्योंकि 2π पीरियड हमें बताया गया था, लेकिन मैंने यहाँ पर क्या लिखवाया है, हाउ एवर पीरियड्स आर ऑल्सो दिस। अब उसने कन्फ्यूज़ करने के लिए यहाँ पर आपको फंडामेंटल पीरियड नहीं दिया, तो क्या आप ये थोड़े बोल लोगे क्वेश्चन गलत है, या फिर कि पाई हो जाएगा? पाई तो वैसे भी नहीं हो सकता, और ऊपर जो लिख रहा है उससे आपका आंसर क्या होना चाहिए, 4π होना चाहिए। बट जनरली ऐसा नहीं करते हैं, फंडामेंटल पीरियड पूछते हैं। वॉट आई एम सेइंग इज, लुक एट द क्वेश्चन देन यू गो फॉर द आंसर, ओके? ऐसे करके क्वेश्चन के जो ऑप्शंस हैं उससे देख के डिसाइड करना है। अगर हमें इसको अब मैथमेटिकली करना हो, जो दूसरा मेथड है, क्योंकि ज़्यादातर वो काम आएगा आपको, हर बार आप ग्राफ बना नहीं पाओगे इसीलिए, तो मेथड 2 फॉर एफ एक्स टू बी पीरियडिक, वही कहानी रिपीट होगी फिर से, एफ एक्स प्लस टी इक्वल्स एफ एक्स, दिस मीन्स साइन ऑफ एक्स प्लस टी इज इक्वल टू साइन एक्स, क्योंकि आप फंक्शन क्या है आपका, साइन एक्स है, वहाँ पर आप रख रहे हो ये वैल्यूज, ठीक है। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि आप एक्स जीरो ऑलमोस्ट हर सवाल में रख पाओगे, एक्स इक्वल टू जीरो रख दो, क्योंकि डोमेन में है, अलाउड वैल्यूज ही तो रख पाते हैं, एक्स इक्वल टू जीरो इज अलाउड इन द फंक्शन, क्या प्रॉब्लम? यहाँ पर साइन टी हो गया, ये साइन जीरो हो गया, साइन टी की वैल्यू, सॉरी साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, जीरो लिख दिया। इसके बाद मुझे कौन बताएगा वॉट अबाउट टी फ्रॉम हियर? यस, डायरेक्टली यू विल डायरेक्टली से 2π ट्रिग्नोमेट्रिक, यस टी इज एन पाई, यस। आप डायरेक्टली 2π कैसे बोल दोगे यहाँ से? साइन की वैल्यू जीरो तो टी इक्वल टू जीरो पे भी होती है, पाई पे भी होती है। तो जनरल सॉल्यूशन याद करो, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन पढ़ाया था मैंने आपको, वेयर एन बिलोंग्स टू इंटीजर, एन पाई, ठीक है। ये तो अभी डोमेन वगैरह में भी हमने यूज़ किया है, कई जगह रेंज वगैरह में। तो फिर हम टी को लिखेंगे, हम यहाँ से लिखेंगे टी कैन बी, टी कैन बी पाई, 2π, 3π एंड सो ऑन, एज टी इज ऑलवेज पॉजिटिव। तो मैंने नेगेटिव वाले और ज़ीरो वाला नहीं लिया, क्योंकि वो तो होता ही नहीं है, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग इट शुड बी पॉजिटिव। अब आ रहा है कि टी कैन बी पाई, 2π एक्सेट्रा। अब सुनिएगा, चेक करना पड़ेगा, सॉरी, सो हाउ कैन इट बी 3π, सो इट वोंट बी रिपीटिंग द शेप ना। अभी क्या लिखा हुआ है आपने ध्यान नहीं दिया शायद, यहाँ पर एक शब्द लिखा है कैन बी, राइट? अभी यहाँ पे मस्ट भी नहीं हो गया, आप चेक करोगे इसके बाद। ये तो हमने पिछले सवाल में भी तो किया था, दैट इज व्हाट आई एम गोइंग टू डू, आई एम गोइंग टू चेक इट। सो चेक टी इक्वल्स पाई, कहाँ पे चेक करते हैं? यहाँ पर बताया था आपने रखा, ये किस में पुट करोगे? फंक्शन में एक्स की जगह रखोगे, ये रख दिया। इसको आप ऐसे लिख लो, और याद करो रिडक्शन फॉर्मूला, ट्रिग्नोमेट्री। कौन बताएगा मुझे इसका आंसर क्या आएगा? साइन पाई प्लस एक्स इज इक्वल टू हाउ मच? आंसर
आंसर दो भाई, ट्रिग्नोमेट्री भूल गए क्या? डेविस व्हाट विल बी द आंसर? माइनस साइन एक्स. व्हाई? बिकॉज इट इज 180. पाई इज 180. इवन मल्टीपल में चेंज नहीं होता है, आंसर साइन में ही आता है. एंगल रिड्यूस होके पाई प्लस एक्स से एक्स बन जाता है, इसलिए इसको रिडक्शन फार्मूला कहा जाता है. और माइनस क्यों आया है? बिकॉज ऑफ थर्ड क्वाड्रेंट. व्हेन एवर यू राइट 180 प्लस समथिंग, दैट इज थर्ड क्वाड्रेंट, करेक्ट? इन थर्ड क्वाड्रेंट साइन इज नेगेटिव, सो वी पुट माइनस साइन. इसका मतलब क्या हुआ? एफ एक्स के बराबर नहीं आया. इसका मतलब टी इज इक्वल टू पाई पीरियड नहीं होगा. पाई बस ऑन में फिर आप चेक करेंगे t इज इक्वल टू 2π को, ये आ जाएगा. तो अब इसमें आप x की जगह 2π रख देंगे, ये साइन x प्लस 2π हो जाएगा. इसको आप 2π प्लस x लिख लेंगे, रीअरेंज करके आगे 360 डिग्री 190 का इवन मल्टीपल है. और प्लस का ही क्यों आएगा? क्योंकि 2π प्लस x का मतलब वापस फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ जाना है. ASTC रूल याद करिए. इसका मतलब अब इस पर लग गया टिक. ऐसे ही 3π पे लग जाएगा क्रॉस और 4π पे लग जाएगा टिक, और ये प्रोसेस चलता रहेगा. दैट यू कैन सॉल्व, दैट यू कैन चेक यूजिंग ट्रिग्नोमेट्री. सो आउट ऑफ दीज वी रिजेक्ट दी ऑड मल्टीपल्स पाई 3π 5π, बिकॉज वैन वी अप्लाई ट्रिग्नोमेट्री फॉर दीज वैल्यूज ऑफ टी वी विल गेट माइनस साइन एक्स, दैट मीन्स नॉट इक्वल टू एफ एक्स. एंड वैन वी टेक 2π 4π 6π एक्सेट्रा, दैट इज इवन मल्टीपल्स ऑफ पाई, देन एट दैट टाइम वील बी गेटिंग द सेम फंक्शन एफ एक्स. ओके, सो 2π 4π एक्सेट्रा दे ऑल आर द पीरियड्स ऑफ द फंक्शन एंड 2π इज द लीस्ट पीरियड और द फंडामेंटल पीरियड. अब बताओ उसमें कोई डाउट हो तो लेट मी नो. एनी डाउट इन दिस? किसी को कोई भी डाउट? सो दिस इज द बेसिक ऑफ पीरियडिक फंक्शन. इफ यू हैव टू फाइंड द आइडेंटिटी दिस पीरियडिकल फंक्शन, आपको इनमें से दो चीज़ें यूज़ करनी होंगी. अगर आप ग्राफ में एक्सपर्ट हैं तो ग्राफ से कर लीजिए, अगर आपसे ग्राफ नहीं बन रहा है देन यू विल फॉलो दिस मेथड, राइट? अब दूसरी बात आती है, हर एक आर्टिकल के अंदर एक चीज़ होती है, इसको हम कहते हैं प्रॉपर्टीज़, है ना? जैसे प्रॉपर्टीज़ ऑफ इनवर्स फंक्शन भी हमने पढ़ा था, तो इसमें भी प्रॉपर्टीज़ हैं, वो भी हमें थोड़ा सा पढ़नी पड़ेंगी ताकि और भी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस के हम पीरियड ईजिली निकाल पाएं. और एक बात पहले ही बता देता हूँ, ये मत सोचने लग जाना कि इसका मतलब मैं किसी भी फंक्शन का पीरियड निकाल सकता हूँ. ये भी मैं लिखवा दूंगा, बिकॉज नॉट ऑल फंक्शंस आर पीरियडिक. फॉर एग्जांपल, जैसे मैं आपसे बोलूँ इज एफ एक्स इक्वल्स लॉग एक्स बेस ई अ पीरियडिक फंक्शन. अगर ये क्वेश्चन, ठीक है, तो मेरा जवाब होगा कि मैं ग्राफ बना के देख रहा हूँ और वहाँ से पता करूँगा. सो यू ऑल नो व्हेन बेस इज ग्रेटर देन 1, दिस इज द ग्राफ, राइट? सो हु विल टेल मी वेदर इट इज पीरियडिक और नॉट? बताइए. नॉट पीरियडिक. बिल्कुल. तो देखिए, इसको हम नॉट पीरियडिक भी बोलते हैं, इसको हम नॉन पीरियडिक भी बोलते हैं. सारी एक ही बातें हैं, टर्म्स में कंफ्यूज नहीं होना है. और कुछ जगह आपको ऐसा भी लिखा हुआ दिखाई देगा, देयर इज नो गैप इन ए एन पी. ओके, नो गैप इन ए एन पी, इट इज रेड एज अपीरियडिक. अपीरियडिक मीन्स नॉन पीरियडिक और सिंपली नॉट पीरियडिक. ध्यान रखना, बाद में मत कहना कन्फ्यूज हो गए थे. देर इज नो स्पेस इन ए एन पी, सो इट इज़ अपीरियडिक मीन्स इट इज़ नॉट पीरियडिक. एंड वाई इट इज़ सो? बिकॉज ग्राफ इज़ नॉट रिपीटिंग इट्स शेप. अगर आप इसको ग्राफ को बढ़ाओगे, अपर
पोर्शन में या लोअर पोर्शन में, तो ये कोई रिपीट थोड़ी ना कर देगा अपने शेप को. सो देर आर नॉन पीरियडिक फंक्शंस एज वेल. अब हम इसमें बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ की. ठीक है, प्रॉपर्टीज़ आएंगी, कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट आएंगे, और वो हमको जो है यूज़ करके जो कॉम्बिनेशन वाले सवाल होते हैं इनके, दो तीन फंक्शन के कॉम्बिनेशन पे, वो हमें सॉल्व करने होंगे. तो सबसे पहले तो हो जाएं कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट, सम स्टैंडर्ड रिजल्ट्स ऑन पीरियडिक फंक्शन. ठीक है, इसमें क्या होगा, आई विल मेक अ टेबल. एक्चुअली यहाँ पर इधर तो फंक्शंस लिखे होंगे, मतलब ये तो आपको लर्न करने हैं, राइट. और यहाँ पर आपको पीरियड लिखे होंगे. तो स्टार्ट करते हैं. देखिए, अब ये सारे स्टैंडर्ड फंक्शन हैं, आप जानते हो कि ये जो लिखा हुआ है कर्ली ब्रैकेट में x, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x, इसका पीरियड होता है 1, ऐसे. ठीक है, ये जितने भी हैं मॉड साइन x, मॉड cos x, मॉड tan, cot, सारे लगाते जाओ. मॉड cos x, मॉड sec x, इनका पीरियड होता है पाई. दिस यू हैव टू लर्न. आप याद करिए, मैं जब आपको पिछली क्लास में ट्रांसफॉर्मेशन सिखा रहा था, तब मैंने आपसे मॉड ऑफ sin x का ग्राफ बनवाया था, जिसमें हम sin x का ग्राफ ड्रॉ करते हैं, x एक्सिस के नीचे वाला डिलीट कर देते हैं, उसकी इमेज लेते हैं पहले, फिर डिलीट करते हैं, एंड देन यू गेट द ग्राफ ऑफ मॉड ऑफ sin x. अगर आपको याद आ रहा हो, क्योंकि पिछली क्लास का ही है, तो कुछ ऐसा ग्राफ बन गया था, इफ़ यू रिमेम्बर. तो इस ग्राफ को देखकर भी बहुत आसानी से आप बता सकते हैं दैट पाई इज़ द पीरियड ऑफ दिस फंक्शन, है ना. ये बाकी के लिए भी ट्रू है, बना के देखोगे तो पता चल जाएगा, लेकिन फ़िलहाल आप इसको एज अ स्टैंडर्ड रिजल्ट याद रख सकते हो. इसके बाद इसमें क्या आता है, इसके बाद इसमें आता है साइन एन कॉस एन सेक एन और कॉसेक एन, ये आते हैं चार, मतलब साइन और कॉस और उनके उल्टे. इसके लिए क्या लिख रहा है कि इन सब का पीरियड पाई होता है अगर पावर इवन होती है, और 2π होता है अगर पावर ऑड होती है, या फ्रैक्शन भी हो तो भी. ये देखिए इसका मतलब क्या है, कि मतलब अगर जैसे कोई आपसे पूछे कि साइन स्क्वायर एक्स का पीरियड क्या है, ठीक है, ये तो इसका पीरियड ना होगा 2π होगा इसका पीरियड, ठीक है. और अगर मैं आपसे पूछूं कि फॉर एग्जांपल साइन क्यूब एक्स है, या मान लीजिए रूट साइन एक्स है, तो पीरियड क्या होगा, तो पीरियड 2π होगा. ऐसा यहाँ पे लिख रहा है, ये मैंने आपको साइन के थ्रू समझाया, लेकिन कॉस सेक और कॉस सेक चारों के लिए वैलिड है. क्या लिख रहा है कि अगर इनकी पावर इवन होगी तब पीरियड पाई होता है, जैसा कि फर्स्ट में हुआ, लेकिन अगर पावर इनकी ऑड है या फ्रैक्शन है, तब फिर आंसर 2π होता है, पीरियड 2π होता है. जैसे इसमें तो ऑड हो गई, और रूट साइन एक्स का मतलब क्या हो गया, साइन एक्स की पावर हाफ, मतलब फ्रैक्शन. फ्रैक्शन तो आप जानते हो, फ्रैक्शन तो नहीं सिखा रहा मैं आपको, फ्रैक्शन क्या होते हैं सभी जानते हैं, तब फिर पीरियड क्या हो जाता है, 2π होता है. सो दीज आर द स्टैंडर्ड रिजल्ट्स व्हिच यू हैव टू यूज व्हाइल सॉल्विंग द क्वेश्चंस. ओके, अगर कोई बहुत ज़्यादा इसको जानना चाहता है, तो अभी जो ऊपर मेथड सिखाएं, उस मेथड से या तो ग्राफ बना के, या फिर वो f(x+t) का लॉजिक लगा के आप इसके पीरियड निकाल सकते हो, बट टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं, इट इज़ ऑलरेडी
यूज्ड एज अ रिजल्ट. इसके अलावा अब कोई बोलेगा टेन और कॉट की बात नहीं की इसमें, टेन एन एक्स कॉट एन एक्स, इनकी अच्छी बात क्या है कि इसमें पीरियड हमेशा पाई होता है. देखिए एन लिख रहा हूँ मैं, दोबारा लिख देता हूँ, आप ये तो समझ ही रहे होंगे कि यहाँ पर एन का मतलब क्या होता है, ये पावर होती है. ट्रिग्नोमेट्री टेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हो. साइन स्क्वायर एक्स का मतलब क्या होता है, साइन एक्स का होल स्क्वायर, राइट. तो टेन और कॉट को अलग से स्टडी क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसमें एन ऑड हो या इवन फर्क नहीं पड़ता, पीरियड पाई ही रहता है. यानी अगर कोई टेन स्क्वायर एक्स का पीरियड पूछे तो भी पाई है, टेन क्यूब एक्स का पूछे तो भी पाई है. ऐसा फिफ्थ वाला, एफ एक्स इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट. इसके बारे में सुन लें. फ्रैक्शन ऑल्सो इट विल बी सेम, यू कैन राइट फ्रैक्शन ऑल्सो, फर्क नहीं पड़ता. रूट ऑफ टेन एक्स का पीरियड भी पाई होगा, क्यूब रूट ऑफ टेन एक्स का भी पाई होगा, टेन स्क्वायर एक्स का पाई होगा, टेन क्यूब एक्स का पाई होगा, जो सोचो सब पाई होगा, ठीक है. और कभी भी जानना हो तो वही तरीका है उसका, क्या बताया मैंने, एफ एक्स प्लस टी इक्वल्स एफ एक्स, वहाँ से. अब देखिए एफ एक्स इक्वल्स कॉन्स्टेंट, एफ एक्स इक्वल्स कॉन्स्टेंट, इसमें सुनिएगा, ग्राफ से भी समझा दूंगा. इट इज़ पीरियडिक, इसका पीरियड नहीं होता है, इट इज़ पीरियडिक बट इट्स पीरियड इज़ नॉट डिफाइंड. अब ये बड़ी अजीब सी बात लगती है सुनने में, पीरियडिक तो है लेकिन इसका पीरियड डिफाइंड नहीं है. इस बात को समझने के लिए ग्राफ देख लीजिए. जैसे मैं आपसे बोलूं एफ एक्स इक्वल्स वन, ये है, तो आपने इसका ग्राफ बनाया एफ एक्स इक्वल टू वन, यानी वाई इज इक्वल टू वन, ये बन जाएगा. अब अगर मैं आपसे पूछूं कि वो लीस्ट वैल्यू बताओ जिसके बाद ही अपना ग्राफ रिपीट करता है, तो कोई भी इसका आंसर नहीं दे पाएगा. लेकिन अगर मैं ये बोलूं कि क्या ये ग्राफ खुद को रिपीट करता है, तो आंसर इज येस, इट इज़ रिपीटिंग इट सेल्फ एट एवरी पॉइंट. ज़ीरो पर वैल्यू वन है, वन पे वैल्यू वन है, टू पर वैल्यू वन है, लेकिन 2.3 पर भी तो वन है और 2.03 पर भी तो वन है. सो आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग दैट यू वोंट बी एबल टू टेल इट्स फंडामेंटल पीरियड, बट फंक्शन इज रिपीटिंग इट सेल्फ एट एवरी प्लेस, इट इज़ रिपीटिंग. एक्स की ऐसी कोई भी वैल्यू नहीं है जिसके लिए इस फंक्शन की वैल्यू वन नहीं आ रही हो. एवरी टाइम इट इज़ वन, एवरी टाइम द शेप इज सेम, चाहे यहाँ पर ले लो या इधर ले लो या इधर ले लो. बट हाउ यू विल डिसाइड द फंडामेंटल पीरियड, दैट यू कैनॉट टेल. दैट इज़ वाई ऑलवेज रिमेंबर वेन एवर दे टॉक अबाउट कॉन्स्टेंट फंक्शन, यू विल से इट इज़ पीरियडिक, हाउ एवर इट्स फंडामेंटल पीरियड और पीरियड इज़ नॉट डिफरेंट. ओके, ये जो मैं सिक्स इसमें लिखवा रहा हूँ, इसमें मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि एलजेब्रिक फंक्शंस जो होते हैं जैसे एग्जांपल भी लेके बता रहा हूँ कि किस तरह के, ताकि बाद में कन्फ्यूजन ना हो, इस तरह के कुछ भी हों जैसे, है ना, या पॉलीनोमियल फंक्शन है, क्योंकि पॉलीनोमियल तो अलजेब्रिक का ही पार्ट होते हैं, आपको क्लासिफिकेशन ऑफ फंक्शन में बताया था. दे आर नॉन पीरियड. देखो भाई जब भी आंसर जानना हो ना, ग्राफ बना के बहुत आराम से देख सकते हो. जैसे y इक्वल्स एक्स स्क्वायर है, इसका ग्राफ बना चुके हो अभी तक 8-10 बार. ये लो, ये कभी रिपीट करेगा अपने आप को, नहीं करेगा. ऐसे ही रूट एक्स का ग्राफ बनाना सीख जाओगे, फिर 1/x/3/2. तो इस तरह के जो अलजेब्रिक फंक्शन होते हैं इनका पीरियड एग्जिस्ट नहीं करता है, दे आर नॉन पीरियडिक. एक मैंने तुम्हें लॉग एक्स वाला एग्जांपल लिया है ना, तो यहाँ पर मैं वो ज़्यादा लिखवा रहा हूँ जो कि पीरियडिक हैं और जिनके पीरियड आपको याद रखने हैं, रेदर देन कि जो पीरियडिक नहीं है, ठीक है. तो एक मैंने आपको लॉग एक्स बेस ई का एग्जांपल लिया, लॉग एक्स बेस ई है ना, नॉन पीरियडिक था. एक ये आ गया रूट एक्स और एक्स स्क्वायर. और जो मैंने तुम्हें फंक्शन पढ़ाए हैं पिछले कुछ दिनों में,
उसमें से कोई एग्जांपल लेके बता सकते हो कि वो नॉन पीरियडिक हो, एनी एग्जांपल? हाँ कैन यू टेक एनी एग्जांपल ऑफ अ नॉन पीरियडिक फंक्शन दैट यू हैव स्टडीड अपार्ट फ्रॉम लॉग एक्स एंड दिस दिस काइंड ऑफ फंक्शन? तो y इक्वल टू x, y इक्वल्स x, दैट इज अलजेब्रिक फंक्शन ओनली, एनीथिंग एल्स? द मॉड x, करेक्ट, मॉड x. देखो मॉड x को याद करो, ग्राफ को बनाने की भी जरूरत नहीं है, v बनेगा ओरिजिन पे. क्या वो ग्राफ अपने आप को रिपीट करता है? बिल्कुल नहीं करता है रिपीट. सो मॉड x, एनी अदर फंक्शन? एक्सपोनेंशियल, करेक्ट. एक्सपोनेंशियल फंक्शन देखो, e की पावर x का देख लो, a की पावर x का देख लो, वो सारे कैसे होते हैं? मतलब या तो बढ़ते हुए चले जाते हैं या डिक्रीज होते हुए चले जाते हैं, मतलब रिपीट तो नहीं करते अपने आप को. ऐसे ही ग्रेटेस्ट इंटीजर भी है. अब ग्रेटेस्ट इंटीजर को देख के ये मत कहना कि सर वो तो रिपीट करते हैं. वो स्टेप्स जो बनती हैं, वो स्टेप कभी सेम हाइट पे बनी है कभी? नहीं. अगर लेफ्ट से राइट में चलोगे तो स्टेप्स हमेशा बढ़ती चली जाती हैं हाइट में, तो दैट इज़ नॉट रिपीटिंग द शेप. रिपीटिंग द शेप मतलब होता है कि बिल्कुल वैसा ही दिखे दोबारा, कि ऐसा लगे कि हम दो अलग अलग चीज़ों को उठा के रख दें एक के ऊपर एक, तो ओवरलैप कर जाए ऐसा. तो ग्रेटेस्ट इंटीरियर में जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये वाला जो पार्ट होता है, ऐसे बनाते ना ये करके, दिस इज नॉट पीरियडिक, राइट? वो तब होता जब मान लो अगर इस तरह का ग्राफ होता, सपोज करो कि ये बनाया और फिर ऐसे बनाया और फिर ऐसे बनाया, समझ रहे हो? तो ये पीरियडिक हो जाता, ये पीरियडिक नहीं कहलाता, ये मतलब. ओके, सो दीज आर द स्टैंडर्ड वैल्यूज जो आपको याद रखनी है. अब इसके बाद आती हैं इसमें प्रॉपर्टीज. तीन चार प्रॉपर्टीज हैं काम की, उससे फिर जो है हमारे क्वेश्चन हो जाएंगे और पीरियडिक फंक्शन ओवर हो जाएगा. बट प्रॉपर्टी समझने से पहले आपको निकालना आना चाहिए एलसीएम. कोई बोलेगा अचानक से ये एलसीएम कहाँ से आ गया, बट इट इज़ द पार्ट ऑफ दिस पीरियडिक फंक्शंस, एलसीएम ऑफ नंबर्स. आप बोलेंगे ये तो खैर क्या है, मैं सोते हुए भी निकाल लेता हूँ एलसीएम, बहुत आसान है मेरे लिए. उस तरह के एलसीएम नहीं पूछे जाएंगे आपसे. Nobody is going to ask you the LCM of 2 and 3, right? Some of you might have even said the answer 6. कोई नहीं पूछ रहा. पूछेगा क्या? देखिए, पूछेगा आपसे इनका LCM. आपसे पूछा जाएगा इनका LCM. फर्स्ट का आंसर कौन दे रहा है? व्हाट इज एलसीएम ऑफ हाफ एंड वन बाई थ्री? यस, आई थिंक वी हैड दिस डिस्कशन व्हेन यू वर कमिंग फॉर ऑफलाइन क्लासेस. दैट टाइम ऑल्सो आई गेव यू अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट इट एंड आई टोल्ड यू दिस विल बी यूज समवेयर. टुडे इज दैट डे. If anyone remembers, tell me how you find LCM of half and 1 by 3. So, 1 is correct. थोड़ा मुझे बता सकते हो कैसे निकाला है? So, multiply by 2, 3. Correct. याद तो आ रहा है तुम्हें. एक्चुअल में क्या हुआ था कि मैंने उस टाइम पे ये बोला था कि LCM is what? LCM is least common multiple. Least common multiple का सिंपल मीनिंग क्या है? लीस्ट सबसे छोटा, कॉमन जो दोनों में सेम हो, और मल्टीपल मतलब टेबल. तो बेसिकली हमारे को हैबिट है 2 और 3 और 4 और 5 इस तरह के टेबल पढ़ने की. 2 का टेबल सुनाओ, 3 का टेबल सुनाओ, फिर थोड़े बड़े हो गए 11 का टेबल सुनाओ, उसका टेबल सुनाओ, 19 का सुनाओ. मैंने आपसे सुने भी थे टेबल, आपको याद आ रहा होगा, ठीक है? लेकिन हाफ़ और 1/3 का टेबल कोई नहीं सुनता है, और कुछ लोगों को लगता है कि एग्जिस्ट थोड़ी ना करते हैं ऐसे टेबल. पर अगर ऐसे टेबल होते तो इन दोनों के टेबल में जो कॉमन होता ना, वो 1 आ जाता. जैसे हाफ वंस इज हाफ, हाफ टूज आर 1, ऐसे 1/3, 3s are 1, तो ये 1 आ जाएगा कॉमन. लेकिन ये तो बोलने में भी बड़ा वियर्ड लग रहा है, और क्या है कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, क्योंकि अभी तो हाफ और 1/3 है. वॉट अबाउट 4/7 एंड 3/16?
अब क्या 4 by 7 और 3 by 16 के टेबल भी पढ़ोगे क्या? थिंग्स विल बिकम वेरी कॉम्प्लिकेटेड. ओके, इसके लिए हमें तरीका सीखना है. ऊपर जो दोनों नंबर लिखे हुए हैं वो था रैशनल नंबर्स. ओके, 1/2 एंड 1/3 आर रैशनल नंबर्स. सो वी विल लर्न टू फाइंड दी एलसीएम ऑफ दीज काइंड ऑफ रैशनल नंबर्स विच आर इन फ्रैक्शन, पहला. दूसरा 2π और 3π. 2π और 3π दोनों इरेशनल नंबर हैं. इनकी भी कुछ कुछ वर्किंग वैसे ही हो जाएगी जैसे आप आज तक पढ़ते आए. माई लास्ट क्वेश्चन इज, वॉट इज द एलसीएम ऑफ 1 एंड पाई? इसका आंसर कौन देगा लास्ट वाले? यस, कम ऑन, हरी अप. व्हाट इज द एलसीएम ऑफ 1 एंड पाई? करेक्ट आंसर. करेक्ट. नो, इट इज, द आंसर इज डज नॉट एग्जिस्ट. देखो भाई, एलसीएम को फुल फॉर्म में पढ़ोगे और यूज करोगे तो समझ में आएगा. लीस्ट कॉमन मल्टीपल 1 की टेबल में आएगा, 1 1 जा 1 1 2 जा 2, लाइक दैट, राइट? तो तुम्हें क्या मिलेगा इसमें 1 की टेबल में? 1 2 3, यू विल गेट नेचुरल नंबर्स. पाई की टेबल में यू नो व्हाट यू विल गेट? यू विल गेट इरेशनल नंबर्स. इतना तो सभी जानते होंगे कि पाई इरेशनल है, तो 2π 3π 4π ये इरेशनल ही होंगे, इंटीजर थोड़े ना बन जाएंगे. तो क्या कभी कुछ भी कॉमन आ पाएगा इनमें? नहीं आ पाएगा कॉमन. आ रही बात समझ में? कॉमन नहीं आ पाएगा, ध्यान रखना. अब जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ, एलसीएम ऑफ m by n, comma p by q is equal to LCM of m and p upon HCF of n and q. ऐसे निकाला जाता है. ये किसके लिए है? ये यूज हो रहा है फर्स्ट वाले के. तो इसको हम क्या लिखेंगे? ये कौन सा केस है? दिस इज केस ऑफ एलसीएम ऑफ 2 रैशनल नंबर्स. पी बाई क्यू फॉर्म जानते हो ना, ऐसे निकाला जाता है. तो अगर आपके पास कभी भी एम बाई एन हो और पी बाई क्यू हो तो ऐसे निकाल लेना. एग्जांपल, एग्जांपल में वही चलने देते हैं. एलसीएम ऑफ 1/2 एंड 1/3. तो इसके लिए इन्होंने क्या बताया है? इन्होंने बताया है कि न्यूमरेटर्स का तो एलसीएम लेना होता है और डिनोमिनेटर्स का HCF लेना होता है. आगे आंसर. अब ये वही चीज़ होगी जो तुम पहले से जानते हो. 1 और 1 का LCM 1, 2 और 3 का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 1, फाइनल आंसर इज 1. ठीक है, ऐसे निकालना होता है. देन सेकेंडली, LCM ऑफ अ रैशनल एंड एन इरेशनल नंबर डज नॉट एग्जिस्ट. नंबर डज नॉट एग्जिस्ट. ठीक है, कौन सा है एग्जाम्पल? एग्जाम्पल 1 एंड π. 1 रैशनल है, पाई रैशनल है, तो इनका एलसीएम नहीं आ पाएगा. थर्ड, एलसीएम ऑफ 2 इरेशनल नंबर्स मे और मे नॉट एग्जिस्ट. ये ट्विस्ट है. एलसीएम ऑफ 2 इरेशनल नंबर्स मे और मे नॉट एग्जिस्ट. क्योंकि इसमें दो तरह की बातें होती हैं. जैसे अगर मैं बोलूं एलसीएम ऑफ 2π एंड 3π, थोड़ा सा दिमाग लगाना, तो वो 6π हो जाएगा. ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं? क्योंकि देखो, इसको तुम ऐसा सोचो कि पाई तो दोनों में कॉमन है, तो पाई तो आएगा ही आएगा फाइनल आंसर में, मल्टीपल में भी पाई आएगा, है ना? और 2 और 3 का एलसीएम होता है 6. ठीक है, 2 और 3 का एलसीएम होता है 6, इसलिए 6π एलसीएम हो जाएगा. और जो ऐसे नहीं समझ पाए वो 2π और 3π की टेबल पढ़े. तो 2π की टेबल में आएगा 2π 4π 6π, है ना? 3π की टेबल में आएगा 3π 6π 9π. तो कॉमन क्या आ गया और सबसे छोटा 6π आ गया. तो मतलब इन्होंने लिखा है कि एलसीएम ऑफ 2 रैशनल नंबर मे और मे नॉट एग्जिस्ट. तो यहाँ तो एग्जिस्ट कर रहा है. अभी अगर मैं आपसे बोलूँ एलसीएम ऑफ √2 एंड √8,
तो भाई ये भी एग्जिस्ट करेगा क्योंकि इसका मतलब है रूट टू एंड टू रूट टू। अब ये कुछ कुछ ऊपर जैसी बात ही हो गई कि भाई पाई दोनों में कॉमन था, यानी रूट टू दोनों में कॉमन है तो रूट टू तो आएगा ही आएगा, और पहले वाले के साथ कुछ नहीं है तो वन है, दूसरे वाले के साथ टू है, वन और टू का एलसीएम टू, तो इसका आंसर टू रूट टू। अभी भी एलसीएम एग्जिस्ट कर रहा है। अब मैं लेता हूँ थर्ड एग्जाम्पल जहाँ नहीं करेगा, एलसीएम ऑफ रूट टू एंड रूट थ्री डज नॉट एग्जिस्ट क्योंकि इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है। रूट टू की टेबल में आएगा रूट टू, टू रूट टू, थ्री रूट टू, फोर रूट टू, और रूट थ्री की टेबल में आएगा रूट थ्री, टू रूट थ्री, थ्री रूट थ्री एंड सो ऑन। वैसे भी ये रैशनल नंबर अलग तरह के रैशनल नंबर है, अलग तरह के मतलब सेम टाइप के नहीं है। जैसे इन दोनों में क्या खास बात थी, ये दोनों एक जैसे रैशनल नंबर थे, मतलब इनमें पाई था, रूट टू था, और इसकी क्या खास बात है, ये अलग तरह का है, इसमें कॉमन नहीं है, मतलब एक जैसे टाइप के रैशनल नंबर नहीं है, तो इनका एलसीएम एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो ये जो लिखी हुई है ना बात, बड़ी काम की बात है, इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो, बिकॉज इसके बाद आती है प्रॉपर्टी सीधे। क्योंकि तो प्रॉपर्टीज में ही एक जगह एलसीएम निकालना पड़ता है, इसलिए मैंने पहले एलसीएम निकालना सिखा दिया, वरना तो अभी बहुत इजीली आ जाएगा। एनी डाउट इन दिस? एनी डाउट? कोई डाउट नहीं है तो फिर आगे चलते हैं। प्रॉपर्टीज, देखिए इसमें डीपी भी शेयर हो जाएगी आपके पास, ठीक है ना? टुडे आई विल शेयर, इसको कर लेना, कल डिस्कस कर लेना। अच्छा, रिगार्डिंग योर अपकमिंग टेस्ट, अब जो इस वीक होगा है ना, जो इस वीक टेस्ट होगा, कंप्लीट फंक्शंस विल बी कमिंग, पहले ही बता देता हूँ, बिकॉज दिस चैप्टर इज गोइंग टू बी ओवर दिस वीक ओनली। मंडे ट्यूजडे, मंडे तो आज हो गया, दो टॉपिक बचते हैं, कॉम्पोजिट फंक्शन एंड दिस फंक्शनल इक्वेशन। तो या तो वेंसडे तक हो जाएगा, और वेंसडे को नहीं तो फ्राइडे। एक्चुअली दिस वीक यू विल हैव वन हॉलीडे डिपेंडिंग ऑन द मून, आई डोंट नो वेदर इट विल बी थर्सडे और फ्राइडे, वन डे हॉलीडे फॉर यू, राइट? सो दैट रिगार्डिंग दैट यू विल बी इन्फॉर्म वन डे बिफोर। यस, यू वॉन्ट टू आस्क एनीथिंग? दैट विल बी डिक्लेयर्ड, this is something which is based on moon, right? So you will be informed one day before whenever it will be occurring, okay? So it may be Thursday or Friday, but you will be informed well before the time, so need not to worry about it. What is the point of discussion? We have classes on Monday, Tuesday, Wednesday, and we may get even, I think, only one class in this whole week after Wednesday. So what I am saying is, we will complete this chapter and that will be your syllabus for your upcoming objective test. Complete functions will be coming. That is important. Okay. अच्छे से पढ़ाई करो, DPPs revise करो. This time you might have seen lot of questions. In fact, all the questions from DPPs. I am talking about subjective paper. In subjective paper, all the questions were from DPPs. Those who solved DPPs, honestly, they might have scored well. Okay. And it is not going to happen every time. That means now in the upcoming objective test, your actual knowledge of function will be tested. So start preparing for the test. All right. So properties. If fx is periodic with period t, then the period of the function fx equals, sorry, then the period of the function k f of ax
plus minus c, where k, a, c are constants, is equal to t upon mod a. बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है भाई, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है. अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें ना कुछ चेंजेस किए जाते हैं. तो ये तो आपको पता होगा. ये कैसे पता होगा? ये ऐसे पता होगा क्योंकि आपको मैंने ऊपर लिस्ट दिखाई है, अभी लिस्ट लिखवाई है, उसमें से कोई फंक्शन आ सकता है. और जो क्वेश्चन होगा उसमें क्या क्या हो सकता है, फंक्शन में अंदर एक्स की जगह ए एक्स हो सकता है और उसमें कुछ ऐड भी हो सकता है. इसके अलावा पूरे फंक्शन में कुछ मल्टीप्लाई भी हो सकता है. वो यहाँ पे लिखा हुआ है के ए सी आर कॉन्स्टेंट्स. लेकिन पूरे फंक्शन का पीरियड आप डायरेक्टली लिख सकते हो. आपको जो चाहिए वो सिर्फ और सिर्फ ए की वैल्यू चाहिए, बिकॉज आंसर इज टी बाई मॉड है. अब ऑब्वियसली कोई कहेगा कि इसका मतलब क्या हुआ, मतलब कैसे यूज़ करेंगे. तो ये लो एग्जाम्पल. अगर मैं आपसे पूछूँ कि पीरियड ऑफ टू साइन थ्री एक्स माइनस फाइव, तो क्या आप में से कोई है जो मुझे डायरेक्टली इसका आंसर बता दे कि 2 साइन 3x माइनस 5 का पीरियड क्या होगा? कैन एनीवन टेल मी? सर 2 पाई बाय 3. बिल्कुल सही आंसर है. देखिए कितना इजी है. ये कैसे पहचाना होगा इन्होंने, क्योंकि साइन x का पीरियड t है, एज पीरियड ऑफ साइन x इज t. तो इसी की तो बात हो रही है, मतलब पीरियड ऑफ साइन एक्स इज टू पाई. अगर एफ एक्स का पीरियड टी है तो के का मल्टीप्लाई कर दो, अंदर कुछ सी जोड़ दो, सब्ट्रैक्ट कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता. फ़र्क पड़ता है तो एक्स के कोफिशेंट से. तो आपको स्टैंडर्ड फंक्शन पहचानना होगा और उसको जो चेंज करके एक नया फंक्शन बनाया है वहाँ पर एक्स का कोफिशेंट ढूंढना होगा. अनदर एग्जाम्पल, पीरियड ऑफ 2x फ्रैक्शनल पार्ट इज, कौन देगा इसका आंसर बताइए. व्हाट इज दैट? यस प्लीज रिपीट. यस इट विल बी 1/2. ऐसा क्यों होगा? क्योंकि एज पीरियड ऑफ फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स इज 1, तो उसका जो पीरियड है वो हाफ हो जाएगा, क्योंकि टी बाई मॉड ए होता है, नीचे पॉजिटिव रखना है, मॉडलस है इतना. ऐसे करके आप पहचान सकते हो बहुत ईजीली. इसके बाद सेकेंड आता है रिजल्ट, इफ एफ एक्स इज पीरियडिक विद पीरियड टी, then period of fx plus minus c, where c is constant, कोई फर्क नहीं पड़ता, सेम ही रहेगा, where c is constant is t only. अब मैं इस पर एग्जाम्पल क्या दूँ. मान लो कोई बोलता है कि फ्रैक्शनल पार्ट होगा, चलो लिख ही देता हूँ, फिर कंफ्यूज हो गए कि भाई ये पीरियड ऑफ, कोई बोले कि ऐसा है तो क्या आंसर आएगा, तो मैं कहूँगा कि आंसर 1 ही आएगा. इस 2 से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये बाहर है. ठीक है, अगर आप इसको ग्राफिकली विजुलाइज करोगे ना इस बात को, तो फ्रैक्शनल पार्ट एक्स आप जानते हो, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का पीरियड 1 होता है, राइट. फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स प्लस टू पिछली क्लास में ट्रांसफॉर्मेशन सिखाए थे, तो इमेजिन करो कि वो पूरा का पूरा ग्राफ 2 यूनिट ऊपर उठ जाता है, राइट. द ग्राफ विल बी शिफ्टेड 2 यूनिट वर्टिकली अपवर्ड, बट विल इट मेक एनी चेंज इन द शेप? नो. विल देयर बी एनी डिफरेंस इन द विड्थ ऑफ द इंटरवल आफ्टर विच इट विल बी चेंजिंग और रिपीटिंग? नो. सो दैट इज़ वाई इफ द फंक्शन एफ एक्स हैज़ पीरियड टी, देन एफ एक्स प्लस माइनस सी इट ऑल्सो हैज़ पीरियड टी ओनली. ऐसा आप कोई भी और एग्जाम्पल ले सकते हो. फाइनली वी कम टू द लास्ट प्रॉपर्टी एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन. अब उसी पर ही सवाल होंगे एंड द क्लास विल एंड, बट इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट.
ऐसा नहीं है कि ये ही है बाकी कुछ नहीं है, सभी है बट इस पे ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे आपको. सो इफ एफ एक्स एंड जी एक्स आर पीरियडिक फंक्शंस, और इसी वाले में इंपॉर्टेंट इसलिए लिखवा रहा हूँ क्योंकि इसी वाले में वो एलसीएम वाला कॉन्सेप्ट भी यूज़ होगा इसलिए. सो इफ एफ एक्स एंड जी एक्स आर पीरियडिक फंक्शंस विद पीरियड्स टी वन एंड टी टू रेस्पेक्टिवली, मतलब पहले का फंक्शन का पीरियड टी वन है, दूसरे का टी टू है, देन पीरियड ऑफ एफ एक्स प्लस माइनस जी एक्स एफ एक्स इंटू जी एक्स, मतलब उनका प्लस हो माइनस हो इंटू हो डिवाइड हो, कुछ कुछ डोमेन जैसा याद आएगा है ना, कुछ कुछ डोमेन जैसा याद आएगा. याद करो अगर एफ एक्स का डोमेन डी वन और जी एक्स का डोमेन डी टू होता था तो उनके प्लस माइनस इंटू डिवाइड का डोमेन डी वन इंटरसेक्शन डी टू होता था. यहाँ पर इंटरसेक्शन तो नहीं है लेकिन वही बात है कि प्लस भी कर सकते हो माइनस भी कर सकते हो और डिवाइड वगैरह सब कर सकते हो. ठीक है, इसमें क्या होता है इज, इसमें दो बातें होती हैं, एलसीएम ऑफ टी वन कॉमा टी टू ये होता है इफ द फंक्शन, और मैं रिजल्टेंट फंक्शन लिख देता हूँ ताकि कन्फ्यूजन हो, इफ द रिजल्टेंट फंक्शन इज नॉट इवन. कोई बोलेगा रिजल्टेंट क्या है, रिजल्टेंट भाई यही कि एफ एक्स में जी एक्स जोड़ा तो एफ एक्स प्लस जी एक्स रिजल्टेंट फंक्शन, या तीसरा फंक्शन है ना एफ एक्स माइनस जी एक्स रिजल्टेंट फंक्शन, ये मतलब हुआ. तो ये क्या कह रहे हैं कि अगर एफ एक्स का पीरियड टी वन है और जी एक्स का पीरियड टी टू है तो उनके प्लस माइनस इंटू डिवाइड जिसको हम रिजल्टेंट कहते हैं, अगर वो इवन फंक्शन नहीं है, याद आ रहा है ना ऑड इवन, अगर वो इवन फंक्शन नहीं है तो फिर उसका एलसीएम क्या होगा, सॉरी उसका पीरियड क्या होगा, उसका पीरियड होगा एलसीएम ऑफ टी वन एंड टी टू, या फिर क्या होगा, या फिर होगा उसका हाफ, हाफ ऑफ एलसीएम ऑफ टी वन एंड टी टू. अभी एग्जांपल तो लूँगा ही, हाफ ऑफ एलसीएम ऑफ टी वन एंड टी टू इफ एफ वन एक्स एंड एफ टू एक्स आर कॉम्प्लीमेंट्री पेयर वाइज कंपेरेबल फंक्शंस. अब पूरा का पूरा जो है ना इसी पर ही निकलने वाला है टाइम क्लास का बचा हुआ, क्योंकि इनको समझाने के लिए लेना पड़ते हैं एग्जांपल. ये लैंग्वेज लिखी हुई है, देखिए एफ एक्स एंड जी एक्स आर पीरियडिक फंक्शन विद पीरियड टी वन एंड टी टू, तो उनके प्लस माइनस इनटू डिवाइड जिसको हम रिजल्टेंट फंक्शन कह रहे हैं, अगर वो इवन फंक्शन नहीं है, वो तो देख लेते हो ना तुम इवन और ऑड देख के पता चल जाता है, अगर वो इवन फंक्शन नहीं है तो पीरियड क्या होगा उसका एलसीएम ऑफ टी वन एंड टी टू होगा, और अगर एफ वन एक्स और एफ टू एक्स, सॉरी एफ वन एक्स लिख दिया मैंने, वो एक्चुअल में यहाँ पर एफ वन एक्स नहीं है, एफ एक्स और जी एक्स, इफ एफ एक्स एंड जी एक्स आर कॉम्प्लीमेंट्री पेयर वाइज कंपेरेबल फंक्शन, अगर ऐसा है तो हाफ ऑफ टी वन एंड टी टू होगा एलसीएम का. अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है, सर ये क्या है कॉम्प्लीमेंट्री पेयर वाइज, एग्जाम्पल देखिए उससे कॉम्प्लीमेंट्री पेयर वाइज वाली बात समझ में आएगी. तो लेट अस स्टार्ट यूजिंग दिस थर्ड प्रॉपर्टी फर्स्ट, पहले तो यूज़ करें इसको. सो ओके फाइंड पीरियड ऑफ एफ एक्स इक्वल्स साइन एक्स बाई थ्री प्लस टेन एक्स, ये लो है. अब यहाँ पर इन्होंने ना एक फंक्शन बनाया है जो दो फंक्शंस का प्लस है, मतलब एफ एक्स क्या रिजल्टेंट है ना, एफ एक्स रिजल्टेंट किसका है, इन दोनों का है, साइन एक्स बाई थ्री का और टेन एक्स का. ठीक है, मुझे निकालना है इसका पीरियड. अब पहली बात, क्या ये रिजल्टेंट फंक्शन इवन है, तो नहीं है, है ना. ये देखो इसको माइनस से रिप्लेस करके देखोगे, याद आ रहा है इवन ऑड, ये तो साइन ऑफ माइनस थीटा माइनस साइन थीटा होता है और ये माइनस टेन एक्स, तो भाई ये एफ एक्स के बराबर तो नहीं है, सेम तो नहीं आया, सेम आता है तो इवन होता है. ठीक है, दूसरा क्या,
कॉम्प्लीमेंट्री पेयर वाइज कंपेरेबल. कॉम्प्लीमेंट्री देखो वो 90 माइनस थीटा, आप याद करो 90 माइनस थीटा. जैसे फॉर एग्जांपल साइन 90 माइनस थीटा कॉस थीटा, कॉस 90 माइनस थीटा साइन थीटा, तो वहाँ पे वो कॉम्प्लीमेंट्री वर्ड आता था. कॉम्प्लीमेंट्री वैसे भी अगर आपको याद हो उन दो एंगल्स के लिए यूज़ करते हैं जिनमें एंगल का सम 90 डिग्री हो जाए. मतलब जैसे साइन कॉस का कॉम्प्लीमेंट्री है, ऐसा क्यों बोलते हैं कि साइन कॉस का कॉम्प्लीमेंट्री है, इसलिए बोलते हैं. देखो इसलिए क्योंकि इन दोनों का सम होता है 90 और साइन बदल जाता है कॉस में रिडक्शन फार्मूला से. ऐसे टेन कॉट का कॉम्प्लीमेंट्री है, तो वहाँ से उस तरह से सोचना है आपको पेयर वाइज कॉम्प्लीमेंट्री. यहाँ तो वो स्कोप है नहीं है, टेन एक्स और साइन एक्स बाई थ्री का आपस में कोई लेना देना है नहीं. इसका मतलब ये है कि ऊपर वाला रिजल्ट यूज़ होगा. ठीक है, तो अब मैं निकाल रहा हूँ इसमें क्या करना होगा आपको. पीरियड ऑफ साइन एक्स बाई थ्री, बताइए भाई कौन बताएगा साइन एक्स बाई थ्री का पीरियड. श्रेया व्हाट इज़ द पीरियड ऑफ साइन एक्स बाई थ्री बताओ. श्रेया यू देयर, मेरे सुन पा रही हो तुम? सर योर वॉइस इज क्रैकिंग, कैन यू रिपीट? मेरा क्वेश्चन सिंपल सा ही है कि साइन एक्स बाई थ्री का पीरियड आप बता पाएंगी? साइन एक्स बाई थ्री का पीरियड कैन यू टेल मी? सर इट विल बी 2 पाई डिवाइडेड बाय 1 बाय 1 बाय. बिल्कुल सही जवाब है, 6 पाई आ जाएगा. क्योंकि क्या बताया था कि भाई मेन फंक्शन स्टैंडर्ड फंक्शन का पीरियड याद रखो, तो मैंने वो टेबल बनवाई. टेबल क्या बनवाई मैंने, तो एग्जांपल भी लिया. एग्जांपल में मैंने साइन एक्स का पीरियड आपको बताया. सॉरी व्हाट हैपेंड, कैन यू प्लीज स्क्रॉल अप अ बिट? या Is it done? Yes, sir. तो देखिए भाई पहले आप क्या करेंगे इसमें, आप इसमें साइन एक्स वाई थ्री का पीरियड निकालेंगे. और मैंने आपसे कहा था कि इसका पीरियड 2π है, आपको पता है. और x के जो साथ में होता है कोफिशेंट उससे आप डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि फॉर्मूला होता है, प्रॉपर्टी है पहली वाली t बाई मॉड ए. यानी t क्या है 2π और मॉड मतलब 1/3 x के साथ में, तो वो अपॉन में आ जाएगा. मॉड लगाने की जरूरत नहीं है, पॉजिटिव है ऑलरेडी. 3 ऊपर चला के 6π हो जाएगा. ऑल्सो पीरियड ऑफ 10x, ये सब मैं कहाँ से लिख रहा हूँ, वो जो टेबल है ना, मैंने बताया था कि 10 की पावर n और cot की पावर n का पीरियड हमेशा पाई होता है. तो अगर मैं 10x बोल रहा हूँ तो मतलब n की जगह 1 लिया हुआ है वहाँ पे. अब 1 हो 2 हो फ्रैक्शन हो, इसका पीरियड तो हमेशा पाई होता है. ठीक है, फाइनली मैं लगाने वाला हूँ इस रिजल्ट को, कौन से वाले रिजल्ट को जिस पे मैंने रेड कलर से टिक किया हुआ है. द पीरियड ऑफ fx विल बी पीरियड ऑफ fx इज LCM. और अब आ गई कहानी LCM की. LCM ऑफ किस किस का लोगे, 2π एंड π. और ये तो भाई बड़ा आसान है बताना, 2π और पाई का LCM, दैट इज 2π विल बी द आंसर. तो आप समझिए कि आप कहाँ से कहाँ तक आ गए पीरियडिक फंक्शन में. सबसे पहले आपने मैथमेटिकल डेफिनेशन देखी, फिर आपने ग्राफ से भी देखा. अब मैं आपको एक बात बताऊँ, आप इस वाले सवाल में ना ग्राफ तो बना नहीं पाओगे क्योंकि 2 का प्लस है. दूसरी बात, वो जो मैथमेटिकल डेफिनेशन है ना, वो भी आपसे इतनी ईजिली लग नहीं पाएगी इसमें. दैट इज़ वाई वी नीड टू लर्न द स्टैंडर्ड रिजल्ट्स ऑन पीरियडिक फंक्शंस एंड अप्लाई द प्रॉपर्टीज ऑल्सो. जब एक से ज़्यादा फंक्शन का प्लस माइनस होता है ना, वी हैव टू यूज द प्रॉपर्टीज. नाउ आस्क व्हाट इज योर डाउट. सॉरी या जस्ट वेट, एक्चुअली मैंने 2π ए वाला पढ़ लिया. यू आर राइट, दिस शुड बी 6π. मैंने ऊपर वाली लाइन से 2π लिख दिया. दिस इज 6π, करेक्ट. 6π ये वाला, पाई ये वाला, तो 6π विल बी द आंसर, राइट. बाकी जो मैं बता रहा था तो वो आप शायद समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहूँ. सो लाइक दिस वी विल फाइंड प्लस हो माइनस हो इंटू हो डिवाइड हो, इवन नहीं हो तो LCM ऑफ T1 एंड T2, और अगर कॉम्प्लीमेंट्री पेयर वाइज कंपेरेबल है तो हाफ ऑफ T1 T2. तो अब उसका भी एक एग्जाम्पल बनता है कॉम्प्लीमेंट्री वाले का, उसको देख लेते हैं. सर यस,
Can you write with a darker pencil? Your screen is not visible clearly, it's blurred. दिखाई नहीं दे रहा क्या जरा भी? Is it so? Actually, what happens, you know, when class goes beyond 1 hour, 15 minutes or so, no, it gets lighter. So, is it not visible? Visible, but it's very light, sir. Yes. I will take just this question and one more, and we'll end the class. So, please manage. अगर बिल्कुल ही दिखाई नहीं दे रहा, just tell me. Yeah, what happened? Sir, could you just say the last line? Which one? This period of fx? The last. Yeah. The period of fx. देखो इसके बाद क्या किया है, सुनो. इसको हमें लिखने से जरूरी ये भी है कि हम समझें कि हमें लिखना क्या है. अगर आप नहीं भी देख पा रहे हैं तो भी सुनिए. सबसे पहले हमने क्या किया, साइन एक्स बाई थ्री का पीरियड निकाला. वॉट इज द पीरियड ऑफ साइन एक्स बाई थ्री? पीरियड ऑफ साइन एक्स बाई थ्री इज 6π, करेक्ट. वॉट इज पीरियड ऑफ टेन एक्स? पीरियड ऑफ टेन एक्स इज 5. What is the period of the function, the resultant function? It will be LCM of 6π and pi. Correct? And what is the LCM of these two? These two is having LCM equals 6π. Why? Because pi is common in both. So it is 6 and 1 and 1 in another. So 6 and 1. What will be the LCM? 6. So finally, answer will be 6π. Is it clear? Yes, sir. So last line is period of fx is LCM of 6π comma pi, that is 6π. Fine? Thank you, sir. Thank you. All right. This is actually second last question which I am writing. Try this. This is, I am repeating also. The question is find period of fx equals mod sin x plus mod cos x. अगर मुझे कोई इसका सही आंसर दे दे तो मुझे समझ में आ जाएगा कि उसको पीरियड एक फंक्शन पूरा समझ में आ गया. फाइंड पीरियड ऑफ एफ एक्स इक्वल्स मॉड साइन एक्स प्लस मॉड कॉस एक्स. So is it pi? Sir? So is the answer pi? Yeah, can you hear me? So yes. Now I can tell you, sir. Pi. Yeah, please tell me. What is the answer? So pi it is? Pi is what it looks like. It's pi by 2. Pi by 2 is the answer. Pata hai kyun? Second wala use hoga concept. Half of LCM of T1 and T2. Dekho bhai kaise. This period of mod sin x is pi. ठीक है. पीरियड ऑफ मॉड कॉस एक्स भी कितना है? पाई है. और ये इवन फंक्शन है क्या? इवन फंक्शन. देखो अगर मैं एफ ऑफ एक्स को एफ ऑफ माइनस एक्स लिखता हूँ, है ना, यानी ये, तो तुम्हें यहाँ से सोच लेना चाहिए था. उसमें लिख के भी दिया है उसने कि अगर ये इवन फंक्शन हुआ ना तो ऊपर वाली ब्रांच से नहीं निकालेंगे. साइन ऑफ माइनस थीटा कितना? माइनस साइन थीटा. और माइनस अंदर तो मॉडलस में गायब हो जाएगा. कॉस ऑफ माइनस थीटा वैसे ही कॉस थीटा होता है. कुल मिला के कहने का मतलब क्या है कि ये तो इवन फंक्शन आ गया. तो अगर इवन फंक्शन आ गया तो फर्स्ट ब्रांच तो आपको यूज़ करनी नहीं चाहिए थी. तो फिर इसका पीरियड क्या होगा?
period of fx is half of LCM of pi and pi. ये अच्छा दो नंबर सेम है तो उनका LCM तो खुद वही आ जाता है, बट फाइनली आंसर विल बी पाई बाई टू. ठीक है ये. अच्छा दूसरी बात, ये तो बात रही, फिर एक और वो वाली बात थी कॉम्प्लीमेंट्री पेयर वाइज कंपेरेबल. देखो पाई बाई टू पीरियड आया ना, अगर पीरियड चेक करना चाहते हो कि पाई बाई टू है कि नहीं तो गो बैक टू द डेफिनेशन. वो डेफिनेशन क्या थी एफ एक्स प्लस टी वाली. तो देखो वहाँ से अगर मैं ऐसे लिखता हूँ ऑल्सो एफ ऑफ एक्स प्लस पाई बाई टू, याद करो ये है डेफिनेशन. तो मैं इससे ना यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पर ये देखो ये चेंज कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू राइट कंपेरेटिवली बिगर सो दैट इट इज़ विजिबल. ये तो भाई साइन 90 प्लस एक्स, अब यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री लगेगी. साइन 90 प्लस एक्स होता है कॉस एक्स, और कॉस 90 प्लस एक्स, एक्स प्लस पाई बाई टू या पाई बाई टू प्लस एक्स आगे पीछे करके लिख सकते हैं, और कॉस 90 प्लस एक्स होता है माइनस साइन एक्स. लेकिन क्योंकि मॉडुलस लगा हुआ है इसीलिए माइनस का अंदर कोई मीनिंग है नहीं, इट विल कम आउट टू बी एफ एक्स. यहाँ से भी पता चल गया कि भाई पीरियड इसका क्या है, फंक्शन का पाई बाई टू है. दिस इज़ दी सॉल्यूशन. एनी वन हैविंग एनी डाउट लेट मी नो. बताओ मुझे तो ये आपने क्या देखा कि जो मैं पेयर वाइज कंपेरेबल बोल रहा हूँ ना, जब मैंने x को x प्लस पाई बाई टू से रखा चेंज किया तो पहला वाला तो जो साइन वाला था कॉस में बदल गया, कॉस वाला साइन में बदल गया. ये मतलब होता है कंपेरेबल से कहने का. अब एग्जैक्टली वो चीज़ समझ में तभी आती है जब हम कोई क्वेश्चन करके देखते हैं. यू विल सी सच टाइप ऑफ अदर क्वेश्चन एज वेल डी पी पी में मिलेंगे आपको. इसमें कोई डाउट हो तो बोलो. No doubt? Okay. Then let's come to the last question. This will end the topic. Question is, find period of the function fx not necessarily फंडामेंटल. मतलब इस फंक्शन का पीरियड निकालिए, जरूरी नहीं है कि वो फंडामेंटली हो. वेयर एफ एक्स प्लस टू प्लस एफ एक्स इक्वल ज़ीरो, इतना दे रखा है. मतलब फंक्शन ही नहीं दिया हुआ, फंक्शन नहीं दिया हुआ का मतलब वैसा फंक्शन नहीं दिया जैसे साइन एक्स मॉड एक्स इस तरीके से नहीं दिया हुआ, ऐसे करके दे दिया, एक इक्वेशन के फॉर्म में दे दिया है. और आपसे कहा जा रहा है कि इस फंक्शन का पीरियड निकालिए, और ज़रूरी नहीं है कि वो फंडामेंटली आए, बस पीरियड निकाल के दिखा दीजिए. जैसे साइन एक्स में होता है ना 2π 4π 6π, तो उस तरीके की बात कह रहे हैं कि फंडामेंटल आप नहीं निकाल पाएँ, इट इज़ फाइन, बट जस्ट फाइंड वन पीरियड ऑफ दिस फंक्शन. और ये इस फॉर्म में, एक इक्वेशन के फॉर्म में दे रखा है. तो इसमें करना क्या होता है वो मैं आपको यहाँ पर लिख के पहले बताऊँ. आपको इसमें जो करना है, आपको करना है टू एस्टैब्लिश अ रिलेशन लाइक एफ एक्स प्लस टी इज इक्वल टू एफ एक्स. ये करना है आपको, मतलब आपको वापस डेफिनेशन पे आ जाना है. ठीक है, जानते हैं कि अगर एफ एक्स प्लस टी इज इक्वल टू एफ एक्स करके कुछ होता है तो वहाँ पे टी पीरियड हो जाता है. ऐसा करके अगर कुछ कर दोगे तो हो जाएगा सवाल. अब कोई कहेगा सर बहुत आसान है ये, तो मैं अभी इसको एक को दूसरी तरफ ले जाता हूँ. ये देखिए सर, तो भाई मैं ये कहूँगा कि इससे कुछ भी नहीं हुआ. वाई? बिकॉज माइनस आ गया. एफ एक्स प्लस टू इज इक्वल टू माइनस एफ एक्स, ऐसा तो नहीं कहा एस्टेब्लिश करने के लिए. एफ एक्स प्लस टी इज इक्वल टू एफ एक्स कहा. ठीक है, तो एक हमारा जो आर्टिकल होगा दैट विल बी द लास्ट आर्टिकल फंक्शनल इक्वेशन, उसमें भी कुछ ऐसे सवाल आपको दोबारा मिलेंगे जिसमें हम किसी चीज़ को रिप्लेस करते हैं. तो अभी जस्ट आप एक आइडिया ले लो, बाकी फंक्शनल इक्वेशन आएगा तो और आपको क्लैरिटी आएगी कि कैसे सोचा करेंगे हम लोग. फिलहाल इसमें गिवन इक्वेशन को फर्स्ट देते हुए मैं x को x प्लस टू से रिप्लेस करता हूँ.
आई रिप्लेस एक्स बाय एक्स प्लस टू, कहाँ पर? फर्स्ट इक्वेशन में रिप्लेस करिए। अगर आप रिप्लेस करेंगे तो जहाँ पर x था वहाँ पर आप x प्लस टू लिख रहे हैं हर जगह। ये देखिए, ये लिख दिया मैंने, ठीक है। इसको आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे तो एफ एक्स प्लस फोर इज इक्वल टू माइनस ऑफ एफ एक्स प्लस टू आ जाएगा। दिस इज़ योर सेकंड इक्वेशन। तुम कहोगे तो कुछ हुआ ही नहीं, x को x प्लस टू रिप्लेस करने से क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ, हो चुका है, आंसर भी आ चुका है। अगर आप एफ एक्स प्लस टू की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन से सेकंड में पुट कर दें तो ये देखिए, दिस इज़ योर आंसर। ये क्या कर रहे हैं, आप फर्स्ट इक्वेशन देखो, वहाँ पर एफ एक्स प्लस टू कितना है, माइनस एफ एक्स है, उसकी वैल्यू हम फर्स्ट से सेकंड में पुट कर रहे हैं। एंड व्हाट यू गेट इज अ टाइप ऑफ रिलेशन दैट वी नीड टू एस्टेब्लिश। ये लोग, ये जो रिलेशन आया ये आपको क्या बताता है, ये आपको बताता है कि f is periodic with period 4, ये, because this is comparable to fx plus t is equal to fx। अब यहाँ पर बस एक ही बात है जो कि प्रैक्टिस से आएगी कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि x को x plus 2 से रिप्लेस करना है। कोई बोलेगा सर मैं तो x plus 1 से रिप्लेस कर रहा था, कोई बोलेगा मैं तो x minus 2 से कर रहा था। ऑल दीज थिंग्स will come with practice and obviously we are going to do one topic called functional equation। उसमें यही सवाल हमें करने होंगे, तो बार बार हम यही सवाल करेंगे पूरे टर्न पे, तो आपको आइडिया लगेगा। बट द अल्टीमेट टास्क वॉज टू establish अ रिलेशन दैट एफ एक्स प्लस टी इज इक्वल टू एफ एक्स, दैट आई हैव डन हेयर, ओके, विद द हेल्प ऑफ फर्स्ट एंड सेकेंड इक्वेशन। तो वहाँ से ये प्रूव हो गया। सो दिस इज अनदर काइंड ऑफ क्वेश्चन दैट यू सी इन दिस टॉपिक कॉल्ड पीरियडिक फंक्शन। देखिए, बिल्कुल क्लास शुरू हुई और जस्ट टाइम पे ख़त्म हुई है, एंड कंटिन्यूसली आई वॉज टेलिंग यू समथिंग रिलेटेड टू द टॉपिक, सो यू कैन सी हाउ इम्पोर्टेंट दिस टॉपिक इज़। और इसमें आपको जो DPP में क्वेश्चन मिलेंगे या जहाँ भी हैं, डू देम। जितने ज़्यादा सवाल करोगे उतना ज़्यादा अच्छा सीखोगे इसको। एंड फंक्शन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर। अगर कोई कम काम कर रहा है या लेज़ी है और मतलब अभी सोच रहा है कि कुछ कोई आकाशवाणी होगी और फिर हम पढ़ेंगे, तो भैया पढ़ना शुरू कर दो आप लोग प्लीज़, सर रिक्वेस्ट, ओके। सो दैट्स इट फॉर टुडे फ्रॉम माय साइड। अगर इसमें कोई डाउट है तो आप पूछिए, अदरवाइज क्लास इज ओवर, थोड़ी देर में DPP मिलेगी, डू इट, टुमारो वी विल डिस्कस इट। दैट्स इट फॉर टुडे, थैंक यू। प्रीवियस क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस क्वेश्चन, mod of sin x plus mod of cos x, sir, the previous DPP. Previous DPP, which one? We have discussed all the DPPs, right? Sir, 11. No, wait a minute. I have given you DPP till this one many one function, right? Inverse of a function. Inverse I have given to you. Okay, fine. Inverse I have given, I have not discussed. Okay, fine. Actually, I did not get the time today. So, yeah, good, you reminded me. So, tomorrow we will be first discussing the DPPs. Okay? तो इनवर्स वाली भी कल कर लेंगे और पीरियडिक फंक्शन की शेयर कर रहा हूँ, वो दोनों DPPs हम लोग कल मॉर्निंग में करते हैं डिस्कस पहले. Then we will move to the next topic. ठीक है? Okay, sir. Thank you. Yeah. Bye. Thank you, sir. Excuse me, sir. Yeah. Sir, can you please upload the e-book, sir? Sorry? Sir, e-book, can you sir? Upload the module of the chapter? Module, sir. So of this chapter, sir. Relation and functions. Yes, sir. We recording you want? E-book, sir. So no, e-book, sir. E-book. Module, sir. Okay, module. No, see. Wait a minute. Actually, I tell you. In module, no, you will be able to solve the module only when you will be completing this chapter, okay? First, you complete the chapter, do all the DPPs. After that, you start solving this function. Because, see, first question can be based on this functional equation. Second question may be based on composite function. You have not studied that. Once we complete the chapter on Wednesday, after that, you can solve it, okay, for further practice. Fine? Yes, sir. Thank you, sir. Yeah.
All right. Till then, concentrate on this class and DPPs. Only these two things, nothing else. Thank you, sir. Yeah, bye. Thank you, sir. Okay, bye, everyone. Take care. Thank you, sir.